नेचर वर्सेस गवर्नमेंट। दुख है इस बात को लेकर, पैसों के लिए जंगल को किल कर। हिमाचल, नॉर्थ ईस्ट, उत्तराखंड या हो हैदराबाद के वो 400 एकड़, खत्म कर दो चिड़िया, जंगल, जानवर, जल और जलवायु भी। हमें तो बस ये जानना है किसने कितनी कमाई की। चाहे सांस न आए, चाहे तापमान 60 के पार हो जाए, धरती को ऐसा बनाना है कि बच्चे किसी के यहाँ ना जी पाए। क्या बात है, कितने जोश से तुम जंगल के लिए लड़ रहे हो। तुम वही लोग जो सुबह सुबह यमुना में कूड़ा फेंक रहे हो। हम सड़कें बनाए, तुम पान थूको। हम डस्टबिन लगाए, तुम बाहर फेंको। पशुओं को रस्तों पे छोड़, पानी बर्बाद, लीटर करोड़, और देश के विकास का जो हम सोचे, तुम मुड़कर हमको ही रोक रहे हो।